Hello, adventure lovers, and welcome back to A Man Behind the Making. As you can tell by the title, in today's episode, we are going to have a one-on-one with the man behind the making. From birthing of the concept to the actual registration process, we are going to talk about it all. So sit tight for some insight on Nuke. Now, without further ado, let's welcome the creator, the mastermind, truly diligent man behind the making of New and many more, Mr. Sanjay Saini, aka my daddy. Hi, father. Hi, Putraji. Intro, acha tha. Good. So I'll charge double for this. Okay. Acha, the viewers also, today's video is going to be somewhat in English, and any of your feedbacks on this are most welcome in the comments box below. So, Papa, you know the drill. You are on the hot seat today. हम कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे एंड यू हैव टू एक्सप्लेन एंड आंसर दोज क्वेश्चंस. रेडी? दिस हैज नथिंग टू डू विद द कैंपर दैट वी हैव क्रिएटेड. दिस इज अ बेसिक क्वेश्चन और अ कंफ्यूजन. सो टर्म्स लाइक कैंपर वैन, कैरावान, मोटर होम, आरवी व्हिच स्टैंड्स फॉर रिक्रिएशनल व्हीकल एंड अ ट्रेलर, क्या ये सारे सेम है और दीज स्टैंड फॉर डिफरेंट थिंग्स? यू हैव टू अंडरस्टैंड डिफरेंट कंट्रीज यूजेस डिफरेंट नेम्स. लाइक से फॉर एग्जांपल इन नॉर्थ अमेरिका पीपल यूज आरवीज रिक्रिएशनल व्हीकल, एट द सेम टाइम दे यूज फिफ्थ व्हील. फिफ्थ व्हील इज बेसिकली अ टोइंग कैरावन व्हिच कैन बी टोड बाय एनी ऑफ योर व्हीकल और यू नो द इंजन पावर्ड वन. देन their term for the caravan, camper van, motor caravan, then motor home, depends on the requirement. And whereas in Australia and New Zealand, people use the bush campers, which on basically people go for the four-wheel drive vehicle. More or less, the people prefer to go for the four-wheel drive, pickup trucks and all. Those kind of vehicles are basically used on for the bush campers. At the same time in US, or Canada, people go for the bigger, larger vehicles, which are basically built on 40-45 feet longer chassis. Basically, the base is the chassis. Those vehicles are called basically your RVs. Recreational vehicles. At the same time, in India, we use, you know, by two different names, camper van or a caravan. This is usually jo hamare India mein use hota hai. वही लोग बाग कैंपर वैन या कैरावैन के नाम से ज्यादा जाना जाता है. यूनिवर्सल इट्स मोटर होम. दैट्स अ रीजन वी हैव यू नो नेम्ड आवर कंपनी मोटर होम एडवेंचर्स. ओके, सो आई होप दैट क्लियर्स आउट द क्वेश्चन. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाउ डिड द आइडिया ऑफ क्रिएटिंग अ कॉम्पैक्ट कैरावैन लाइक न्यूक केम अप? एज यू हैव सीन इन पास्ट दैट वी हैव क्रिएटेड सो मेनी यू नो लार्जर कैरावैन्स depending on the requirement of the clients and all. But something came up in my mind to give something new to the market. Though we have already created a smaller vehicle in terms of Hivalia, similar concept we have built. But ye chhota gaadi ke andar mein ek choti gaadi mein ek bada dhamaka mere ko dena tha. So we thought of one of to keep or use this particular platform for using or accommodating four people at one go, and which is more easy to maneuver. If people wanted to go on taking in a bigger vehicle, sometimes it is very difficult to maneuver with a bigger vehicle, larger vehicle. But at the same time, this vehicle you can drive it as an a normal car, and same in terms you can use the existing license for driving this vehicle. So you have to understand one point, that every now and then people are not going to invest in this bigger vehicles, whereas if you go for a smaller vehicle, the chances are that people can take the vehicles on self-drive basis, as well as of course if a client is not comfortable driving, so probably they can hire a driver. Mm-hmm. But at the same time you have this compact vehicle which can go to any extreme location, whereas with a larger vehicle or a bigger vehicle you can't go. Mm-hmm.
तो उससे बहुत फर्क पड़ता है। और एक्सप्लोरेशन के लिए अगर आप किसी एरिया को अगर आप एक्सप्लोर करना चाहते हैं एंड इफ़ यू हैव टू पार्क द व्हीकल से आप एक पर्टिकुलर एरिया में जाना चाहते हैं और उसके बाद आपने गाड़ी को 5 किलोमीटर दूर पार्क किया है, देन यू वॉक बेयर ऑन फूड, इस गाड़ी में आपके पास एडवांटेज ये है, यू कैन यू नो गो टू द डोरस्टेप, इवन नैरो रोड्स वी कैन एंटर टू दोस रोड्स, एब्सोल्युटली। सो देयर इज अ वास्ट डिफरेंस इन बिटवीन हायरिंग अ बिगर व्हीकल और रेंट ड्राइविंग ऑन सेल्फ ड्राइव बेसिस इफ यू टेक दैट व्हीकल। उसमें लोगों को थोड़ा हिचकिचाहट होती थी कि हम वो गाड़ी चला पाएंगे या नहीं चला पाएंगे, भाई इसमें इतना कुछ नहीं है। ओके, सो आपने एक पॉइंट छेड़ा है सेल्फ ड्राइव का, आई विल कम बैक टू दैट, बट द नेक्स्ट क्वेश्चन दैट आई हैव इज समथिंग सिमिलर, बट ये जो गाड़ी है दिस इज ऑलमोस्ट बेस्ड ऑन द सेम व्हील बेस एज ऑफ इवालिया, बट दिस इज अ डिफरेंट कॉन्सेप्ट, तो क्या इसमें आपको थोड़ा सा डिफरेंस आपने किया है, कोई चीज डिफरेंट आपने करी है, और इज इट द सेम? सी अर्लियर द प्लेटफॉर्म व्हाट वी हैव यूज्ड फॉर द इवालिया, देयर वाज एन इनसाइड किचन, एंड एज यू नो वी इंडियंस वी आर वेरी मच फाउंड ऑफ फूड, फूड लवर हैं हम लोग, आई एम अ फूडी टू, स्पाइसी फूड्स और उसके अंदर में साथ के साथ आपके मसालों के साथ में तेल भी ज्यादा यूज होता है। इफ यू आर यूजिंग अ किचन इनसाइड the chances are that the system get clogged, no? So it is better to have the outside kitchen, at the same time utilizing that space for sleeping. Like जो हमने पहले वाला जो गाड़ी बनाया था उसमें भी 4 लोगों के सोने का अरेंजमेंट था, बट उसमें थोड़ा कंजस्टेड था, whereas in this particular vehicle we have almost what 55 inches of space, which is quite you know nice to accommodate 2 people and you know bed. Apart from that, the overall length of the bed is almost 6.5 feet. तो दो लोग आराम से नीचे सो सकते हैं, और दो लोग जो ऊपर वाला जो हमने इसमें टेंट का पॉपअप टेंट दिया है, that is almost of an 50 inches of width and almost the length is almost 80 inches. So I won't say कि ये खाली 2 adults और 2 kids के लिए, this vehicle is ideal for 4 adults, 4 people, 4 adults, 4 adults can sleep in. okay, so ek advantage ye ho gaya, then second is ki openness ek kitchen ka hai, third is you know isme jo humne key features diye hain, the awning. Okay, so something similar to this question but different, that is ये जो छोटी व्हीकल है दैट वी हैव क्रिएटेड, हाउ वाज क्रिएटिंग अ कॉम्पैक्ट कैरावान डिफरेंट देन क्रिएटिंग अ बिगर लग्जरियस कैंपरवैन? सी एवरी व्हीकल हैज इट्स ओन चैलेंजेस, इसमें बहुत डिफिकल्टीज हुई हैं हमें, वी फेस्ड अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स, यू नो कॉपीइंग समथिंग फ्रॉम द मार्केट एंड यू नो बाइंग अ प्रोडक्ट रेडी प्रोडक्ट एंड देन यू नो फ्लोटिंग इट इन द मार्केट, एक चीज को कस्टमाइज करने में एक अपने खुद के एक चैलेंजेस होते हैं एंड आई लव चैलेंजेस। तो कई बार होता है कि यू अचीव इट इन फर्स्ट गो और सम टाइम इट टेक्स यू नो इवन यूर इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस आल्सो काउंट्स। तो इसके अपने अलग एक चैलेंजेस थे, बड़ी गाड़ीज के अंदर में जस्ट वेयर एज यू हैव अ सिटिंग एंड स्लीपिंग अरेंजमेंट फॉर 6 to 8 और 2 up to 12 people, वेयर एज इसमें हमने 4 लोगों के जो सोने का अरेंजमेंट हमने किया है, दैट वाज अगेन इटसेल्फ वाज अ चैलेंज। इसमें कई चीजें हैं कॉम्पैक्ट्स आउट एंड अबाउट इन द वाइल्ड, वी आर गोइंग टू वेट। ओके, कंटिन्यू, सो यू वर सेइंग समथिंग अबाउट चैलेंजेस ऑफ हैविंग स्मॉल स्पेस, यू नो, या चैलेंजेस ठीक है, चलो कंटिन्यू। यू वर सेइंग समथिंग अबाउट हैविंग अ स्मॉल व्हीकल, स्मॉल स्पेस, तो आप कुछ कह रहे थे उसके बारे में? बोलो। ओके कंटिन्यू, यू वर सेइंग समथिंग अबाउट द स्मॉलर व्हीकल्स हैविंग स्मॉल स्पेस, बिगर व्हीकल हैविंग बिगर स्पेस। सी हर गाड़ी का एक अपना एक
क्राइटेरिया होता है उस चीज को एज एन चीजों को ऑर्गेनाइज करना, यू नो मैनेजिंग ऑल द थिंग्स इन दिस स्मॉलर व्हीकल वॉज अगेन अ चैलेंज फॉर अस. अब जैसे कि स्पेस मैनेजमेंट एंड द वेट डिस्ट्रीब्यूशन आर द मेन की थिंग्स टू मेक अ कैरावन. ऑफकोर्स इसके अपने एक पॉजिटिव्स हैं बट एट द सेम टाइम नेगेटिव्स भी हैं. कई ऐसी चीज़ें थी जिनके लिए हमें यू नो अगेन वी हैव टू गो बैक एंड टू द फ्लोर प्लान और उसमें हमने चीज़ों को ठीक किया. और नाउ आई थिंक कि आज कोई भी इतनी इसमें सिंप्लिसिटी कर दी है, यू डोंट रिक्वायर अ हेल्पर, यू डोंट रिक्वायर अ ड्राइवर और एनीवन टू असिस्ट यू. एक नॉर्मल एक आदमी भी इसको जो इजीली जो है कन्वर्ट कर सकता है एंड कैन एंजॉय अ गुड टाइम विद द फैमिली. तो इसमें काफी चीजें हैं. यू एक्चुअली रिमाइंडेड मी ऑफ समथिंग. इफ यू गाइस डू नॉट नो, वी हैव ऑफिशियली लॉन्च्ड न्यू फॉर ए सेल्फ ड्रिवन रेंटल, व्हिच मींस आप खाली इस गाड़ी को विदाउट एनी ऑनबोर्ड स्टाफ लेके जा सकते हैं. यू कैन ड्राइव इट एंड यू कैन रेंट इट, व्हिच इज अनदर थिंग दैट वी हैड रिसेंटली डन. नाउ इन रिगार्ड्स विद द फ्लोर प्लान ऑफ दिस कैंपर, जैसे कि इसके अंदर हमारे पास स्लीपिंग है, सीटिंग है, वॉशरूम है. वॉशरूम में यू कांट से इट्स अ प्रॉपर फंक्शनल वॉशरूम एज व्हाट वी आर यूजिंग इन बिगर व्हीकल्स. दिस इज बेसिकली बिकॉज ये गाड़ी छोटी है तो यू हैव टू मैनेज इन द स्पेस ऑल्सो. इंस्टेड ऑफ प्रोवाइडिंग इन अ बिगर वॉशरूम एयर इन दिस वी हैव प्रोवाइडेड यू विद अ पोर्टेबल पोटा पोटी टॉयलेट. ओके, एज इफ नाउ अभी हम लोग जो बड़ी गाड़ियों में वॉशरूम्स बना रहे हैं, आपको जैसे पता ही है कि अभी पैरामिलिट्री फोर्सेस के लिए भी हम जो है वॉशरूम्स बना रहे हैं. माय पॉइंट इज गाड़ियां लोग बहुत बनाते हैं एंड वन ऑफ द की पॉइंट टू हैव अ कैरावन टू हैव अ प्रॉपर फंक्शनल वॉशरूम जो यहां पर अभी तक इंडिया में लैकिंग है. पीपल आर यूजिंग डिफरेंट वेज, डिफरेंट टेक्नोलॉजीज, डिफरेंट, बट वॉट वी आर यूजिंग दैट्स अ प्रैक्टिकल washrooms what we have built in for the bigger vehicles, odor proof, which is again we are not using the chemicals which again spoils the soil. hum log jo use kar rahe hain wo biodegradable user friendly jo chemical hota hai wo hum use karte hain. aur in-house hone ke liye because almost for 25 years we are using this technique. तो उस चीजों के बारे में हम लोगों को पता है. बट इन दिस ऑब्वियसली यू आर लेफ्ट विद नो अदर चॉइस, हैव एन कॉम्पैक्ट थिंग बट एट द सेम टाइम यूजिंग दिस बायोडिग्रेडेबल यूजर फ्रेंडली केमिकल्स. सो कीपिंग द एनवायरनमेंट इन माइंड एज वेल. ओके, सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज समथिंग दैट आई गेट आस्क्ड अ लॉट एंड बाय अ लॉट आई मीन अ लॉट. सो द क्वेश्चन इज हमने सेल्फ ड्रिवन रेंटल्स अभी तक लॉन्च क्यों नहीं किए थे? ऐसा नहीं कि हमने नहीं किया था. इन 2010 वी स्टार्टेड दिस कॉन्सेप्ट ऑफ रेंटिंग द व्हीकल ऑन सेल्फ ड्राइव बट समथिंग मेजर वेंट ऑन. क्लाइंट को हमने गाड़ी दी और मेजर ब्रेकडाउन हुआ विच एट वी हैव टू बेयर द कॉस्ट इन द एंड. तो दैट वाज द रीजन वी यू नो स्टॉप्ड renting the vehicle on for self drive. But now as of ये जो गाड़ी है this is compact, more easy and more reliable in sense कि आप इस गाड़ी को easily maneuver कर सकते हैं. लार्जर एक्चुअली कैन ऑपरेट. इसमें ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, कॉम्प्लिकेट नहीं है चीज़ें. एंड एंड ऑफ द डे क्या है कि आप गाड़ी को नॉर्मल कार की तरह चला सकते हैं. बड़ी गाड़ी के बड़े चैलेंजेस होते हैं. सबसे बड़ा इशू आता है पार्किंग का एंड एट द सेम टाइम यू नो चीज़ों को ऑर्गेनाइज करने में. अब एक बड़ी गाड़ी आप लेके जाते हो चाहे वो फोर बर्थ की ही क्यों ना हो, उसमें भी अपने एक सेटअप करने के अपने एक अलग तरीके हैं जो कि इसमें वो नहीं है. इसमें कॉम्पैक्ट के साथ साथ होने के साथ साथ क्या है, इसमें चीज़ों को फ्लिप करने में आसानी है.
conversion easy hai, plus conversion easy. This is almost like a car basically, right? Actually, अगर आप सीटों को देखें तो इसकी जो सीटें हैं वो स्विवल कर जाती हैं. At time, if you want to place it as on for your dining, you want to use it for a dining purpose, तो आप डाइन भी कर सकते हैं, मीटिंग भी कर सकते हैं. और एट द सेम टाइम इसको अगर आपने बेड बनाना है, अ सिंगल पर्सन कैन हैंडल एवरीथिंग. I mean, in usual videos, we bring up the people ki sare convert kare, we have people. Hmm. But in this case, I was easily able to even lift up the bed, even like swivel the chairs, etc. So the conversion in this camper for sure is very practical and very easy. Okay, so the next question is, self-driven rental or a chauffeur-driven rental, what will you suggest to people? See, it all depends what people want. If someone who is more adventurous in life and someone wants to really wanted to explore the region, then I would say people will should go for the self-driven. Or second option, you always have an option of having a driver at your back. But ek jo maza uska khud drive karke aur ek challenge ko ek khud gaadi ko chala ke maza aata hai, usse ek obvious hai ki you have a privacy of your own, and at the same time you can stop or you can, you know, drop off a head, you can change your ride near at your own will, be the captain of your own ship, basically. To wo zyada better hai. And during this time of pandemic, especially, you know, I'm putting a more stress on the is time mein market ke andar mein kuch logon ko awareness di hai, because this time what we saw was totally in a different, because जो हम लोगों के पास क्वेरीज आती थी इन कंपैरिजन टू द नॉर्मल हॉलीडेज, वो इस बार की जो हमारे पास जो क्लाइंटल आई है, वो दैट वाज समथिंग आउट ऑफ द वर्ल्ड. मतलब एक सोचा नहीं था, बट उससे ज्यादा हमने एक्सपेक्ट किया और काम जो है कॉन्सेप्ट हैज बूम्ड अ लॉट सिंस पीपल नाउ एक्चुअली नो दैट caravanning is something that you can opt for even a weekend getaway. It's not something that's very luxurious or high end. Acha, what is your preference? Aap agar opt karte hain, to will you be opting for a self-driven rental or a chauffeur-driven? Self-driven, 100%. There's no way that I'm going for a chauffeur-driven. You know, if you really wanted to explore the region, it should be self-driven. You basically have the flexibility to do everything at your own pace. It is, but at the same time, I also wanted to address the government also. Ease of norm होने बहुत जरूरी है. यहाँ पर restrictions इतनी ज़्यादा हैं कि कोई चाहकर भी जो है उसको जो है वो opt नहीं कर सकता है. तो I request government अगर वो कुछ एक norms इसके लिए भी अच्छे लेके आए, तो future में हम लोग इसको और ज्यादा बड़े स्केल में काम कर सकते हैं. इंडीड. ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जो फ्यूचर है ऑफ कॉम्पैक्ट कैरावान्स और इवन कैरावान्स इन जनरल, डू यू थिंक इट इज गोइंग टू बूम अप फ्रॉम हियर और लाइक व्हाट्स योर व्यू? सी, आई थिंक स्टिल वी नीड टू एजुकेट पीपल अबाउट द कैरावानिंग. अभी क्या है कि हम बहुत इनिशियल स्टेज में है. इन कंपैरिजन अगर हम बाहर की कंट्रीज की बात करें, दे आर वे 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 टू अहेड ऑफ अस. तो चीजें हैं, हाँ, टेक्नोलॉजी है, पैसा है हम लोगों के पास, बट द सेम टाइम वो जब तक आपके अंदर जज्बा नहीं होगा उसका, वीकेंड्स गेटवे जो इस बार मैंने देखे हैं, जो यूजली वहाँ पे नॉर्मल है, तो इस बार हमारे इंडियंस का, स्पेशली आई शुड थैंक्स इंडियन मार्केट को, कि इस बार लोग बाग जो अपनी फैमिलीज को लेके सेल्फ ड्राइव पे भी निकले हैं, हमने सेल्फ ड्राइव पे भी दी हैं गाड़ियाँ, और एट द सेम टाइम वो शफल ड्रिवन में भी जो है फैमिलीज को लेके इस बार जो है कैरावन का कॉन्सेप्ट को काफी लोगों ने अच्छा पसंद किया और यूज किया. इंडीड, इंडीड. सो बेसिकली इट इज लाइक जो सेल्फ ड्रिवन कॉन्सेप्ट है दैट इज समथिंग सेपरेट, बट इवन रेंटल्स के मामले में पीपल नाउ हैव अ फिगर कि हाँ, कैरावान एक चीज है जिसको हम लेके निकल सकते हैं. ये ऐसा नहीं है कि हमारे घर में बर्थडे पार्टीज है या लग्जरी कुछ हो रहा है. ओनली देन वी विल बी यूजिंग इट. द बिगेस्ट प्रॉब्लम इज द मेंटल ब्लॉकेज. लाइक अभी हम लोग जहाँ पर हैं,
I mean, it's almost what? एक बेरिंग लैंड पर है, रात में हम शूट कर रहे हैं, एट द सेम टाइम वी आर सेफ. जब तक वो मेंटल ब्लॉकेज आपका जब तक नहीं लगेगा, वेदर यू आर विद द फैमिली अलोन है और कहीं कोई कुछ आ जाएगा, ऐसा हो जाएगा, वो मेंटल ब्लॉकेज को जब तक आप नहीं निकालेंगे तब तक आप कुछ नहीं. हाँ ठीक है, चीजें होती हैं, कुछ लोगों के साथ गलत भी होता है, बट यू कैन ब्लेम, फाइव फिंगर्स आर नॉट इक्वल. तो उस चीज को और उस कॉन्सेप्ट को अगर हम लेके चले तो एक्सप्लोर करना चाहिए. ऑफ कोर्स इफ अ लेडी इज ट्रैवलिंग एंड शी इज वेयरिंग अ ज्वेलरी, तो वर्थ है कि आप एक सेंटर ऑफ अट्रैक्शन तो ऑलरेडी उस चीज के लिए बने हुए होंगे. तो एक कंफर्टेबल जोन के अंदर आप जाएं. ऑफ कोर्स कैरावन पार्क्स इंडिया में होने चाहिए जो अभी नहीं है. दिस विल टेक अनदर आई थिंक अ डेकेड और सो कि गवर्नमेंट्स जो हैं वो आगे आएं और इसके लिए कुछ फ्लेक्सिबल नॉर्म्स बनाएं जिससे कि इस कैरावन कॉन्सेप्ट को हम और आगे प्रमोट कर सकें. Okay, so the next question before I forget to address this is registration. How are the registration norms of this camper or a compact camper? देखिए, registration का point जो है ना, एक serious matter है. Most of the people, they are not even aware about that these vehicles, especially special, these are basically, this comes in a under category of a special vehicle. We have certain norms. तो जब गाड़ी को एक आप कुछ भी कस्टमाइजेशन करते हैं, स्पेशली ऑन दी मोनोकॉक शेल्स, दिस इज बेसिकली बिल्ड ऑन दी मोनोकॉक शेल, सो बिफोर प्रायर चेंजिंग एनीथिंग यू हैव टू टेक अ परमिशन फ्रॉम दी आरटीओ ऑफिस, रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस से आपका उसको परमिशन लेना चाहिए, जो कि ज़्यादा कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है. आपको उसकी परमिशन लेने के लिए जाके आपको अपनी एप्लीकेशन देनी है. And it's not that complicated that you won't be able to opt for changes in the vehicle. Until and unless आपने उसके अंदर कुछ major changes ना करें. But आपके जो act है RTO के, उस basis पे आप उसके अंदर में changes कर सकते हैं, respect to if you have taken the prior permission from the RTO office. So you're saying ki registration norms are very much there, but you just have to maintain certain dimensions and maintain certain norms according to RTO. Dimensions in sense, especially on for the outer body, you can't chop the way you want. Uske liye kya hai? Allowed nahi hai. Lekin hamare is wale gaadi mein humne chhat ko chop nahi kara hai. Chhat ke upar jo hai, humne uske tent lagaya hai, which is very much under the RTO norms. बिकॉज अगर आप एक जो कंपनी कोई चीज़ बनाती है उसके पैरामीटर्स को अगर आप छेड़ते हैं, दैट मीन्स यू आर सिंपली वायलेटिंग द नॉर्म्स ऑफ आरटीओ. सो अगेन व्हेन यू कम टू अस, इट्स नॉट लाइक वी वोंट बी असिस्टिंग यू इन टर्म्स ऑफ द रजिस्ट्रेशन. हमारा काम है कि हम कैंपर बनाएंगे, आपका काम है कि आपका जो विजन है, वॉट एवर योर ड्रीम इज, वी आर गोइंग टू क्रिएट दैट. सो यू से दिस इज द फैब्रिक टाइप दैट आई वांट, दिस इज द फ्लोर प्लान दैट आई वांट, एंड सी देयर इज अ डिफरेंस. वन इज द मोनोकॉक शेल. मोनोकॉक शेल जो हमारा होता है, बेसिकली उसमें चेसी जो है इनबिल्ड होती है बॉडी के साथ में, उसको आप अलग नहीं कर सकते. उसमें आप जो कंपनी से रेट्रोफिटिंग जो आई हुई होती है बॉडी की, जो शेल होता है उसको चॉप आउट करके आप अपने हिसाब से, कन्वीनियंसी के हिसाब से उसको चेंज नहीं कर सकते. वेयर एज ऑन दी चेसी बेस्ड व्हीकल, यू कैन यू नो मेक द व्हीकल एज पर योर स्पेसिफिकेशंस. आप उसको, उसके अंदर भी पैरामीटर्स हैं, उसके अंदर भी आरटीओ के नॉर्म्स होते हैं, बट उसमें क्या है, आप चीज़ों के साथ, अपना जगह के साथ में आप मैनिपुलेट कर सकते हो, चीज़ों के साथ खेल सकते हो, बिकॉज यू आर गेटिंग अ बियरिंग चेसी प्लेटफॉर्म और उस पर आपने कम्प्लीट एक बिल्ड हाउस बनाया है. इसमें रिस्ट्रिक्शंस है, बट द सेम टाइम उसी रिस्ट्रिक्शंस के पैरामीटर्स में आप चीज़ों को चेंज कर सकते हैं. लाइक इन दिस केस, दिस व्हीकल इज बेसिकली अ 7-सीटर, वेयर एज हमने इसकी सिटिंग कैपेसिटी को कम करा के आरटीओ से अप्रूवल कराने के बाद हमने उसको 7 से 5-सीटर करा दिया, एंड द रियर स्पेस वी आर यूजिंग इट फॉर द किचन एंड अदर पर्पसेस. तो ये चीज़ें हैं छोटी छोटी जो लोगों को नहीं पता है, और लोग बाग बिना जाने या बिना समझे चीज़ों को फिट कर लेते हैं या करवा लेते हैं. एक यू नो, एक अनप्रोफेशनल जो लोग मार्केट में हैं, करते हैं चीज़ों को, बट वो दैट्स नॉट अ राइट वे टू डू. टेक अ लीगल
स्टेप आई मीन गो थ्रू द लीगल चैनल और उसके बेस पे आप गाड़ी को तैयार करो, कोई दिक्कत नहीं है। अगेन टू सम इट अप, रजिस्ट्रेशन इज वेरी मच पॉसिबल प्रोवाइडेड यू आर कीपिंग ईच एंड एवरीथिंग अंडर द आरटीओ नॉर्म्स दैट वी हैव। एक्चुअली नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, इट्स मोर लाइक, इज दिस ए मिथ और ए फैक्ट कि कॉम्पैक्ट कैरावान्स जो है दोज आर नॉट स्टर्डी इन कंपैरिजन टू बिगर कैंपरवैन्स। सी, जब तक आप गाड़ी चलाएंगे नहीं तब तक आप बता नहीं सकते। इंडीड, बट in comparison to bigger camper, लोगों को लगता है कि जो बड़ी गाड़ी है, because it's huge, it's humongous, it's easily going to travel through road conditions of, let's say, Rohtang Pass. So in that way, everyone should buy a four-wheel drive vehicle. Why one has to go for a front-wheel drive or a rear-wheel drive? One can go for four-wheel drive. It's not that. It all depends on how you are able to maneuver the vehicle. This vehicle can cruise up to 110 kilometers per hour, but of course you have to maintain a certain speed. Indian roads are not meant for speed. There are certain places you can cruise at 100 kilometers speed, but at the same time, if you really want to enjoy the view, really want to enjoy the scenic beauty of it, so I would rather advise you, slow and steady wins the race. That's the key role on for driving the caravan. आप एक दिन में जैसे गाड़ी नहीं सीख सकते, एक दिन में caravanning नहीं कर सकते, उसके लिए time चाहिए। So I request people, come forward, try and test our self drive concept of Nuke. This is totally a new concept in India. तो इसको आप use करके देखें, आपको मजा आएगा, no doubt about it. बिकॉज जो गाड़ियाँ हम लोग अभी तक यूज कर रहे हैं इंडिया में, उस गाड़ी और इस गाड़ी में कोई फर्क नहीं है ज्यादा। ड्राइविंग अ नॉर्मल कार और ड्राइविंग दिस न्यू, देयर इज नॉट मच ऑफ अ डिफरेंस इन टर्म्स ऑफ द ओवरऑल वेट ऑफ दिस व्हीकल और मैन्यूवरिंग द व्हीकल, ऑलमोस्ट सेम है, कुछ फर्क महसूस नहीं होगा। हाँ, कुछ चीजें इसके अंदर एक्स्ट्रा हैं, you have to be little careful about it while using the things, but mere ko nahi lagta ki kuch aisa hai. Okay, so we are almost on our last question, which is your favorite part about Nuke. There's so many things in this small vehicle. It took us almost what 3 months time to develop. Customize the each and every item on it. Or the best part of this vehicle is the awning. It's basically known as a 270 degree octopus or a fox awning. As I am almost 96 kgs, and this is totally made out on aluminium. Mm-hmm. So you can see I am holding it and it's really easy to hold my weight. Mm-hmm. So this, and then the kitchen is also one of the best part. चीजें हैं इसमें, आप इसको एक बार ट्राई करके देखें, मजा आएगा। सो हमारे साथ जब वन ऑन वन इंटरव्यू होता है तो वन ऑन वन प्रैक्टिकलिटी लेसन भी मिलते हैं। आई थिंक हमने सारे बेसिस जो है टच कर लिए हैं। सो दैट इज ऑल फॉर दिस एपिसोड ऑफ मैन बिहाइंड द मेकिंग। वी विल सी यू इन द नेक्स्ट वन। लाइक एंड शेयर दिस वीडियो, शेयर द नॉलेज विद अदर पीपल सो दैट दे कुड नो. And subscribe to our channel, for we will be posting many more conversion and travel videos in the Home Away Home on Wheels. Ready for the sign off? Yes. Motorhome Adventures signing off. Managing a sleeping arrangement for 4 people. तो आपने सारे क्वेश्चंस बोल दिए। कट होगा। कट नहीं कर रहे, थोड़े से नहीं हो।